हर हर महादेव प्यारे मित्रों और भक्तजनों। तो हो चुके नए दिन एक ब्लॉग की शुरुआत, और आज हम आए हैं घूमने के लिए अपनी साइड जहाँ हम आते हैं। तो देखो आजकल यहाँ कितनी हरियाली हो चुकी है, चारों तरफ हरा भरा हरा भरा हरा भरा दिखाई दे रहा है, क्योंकि बरसात की वजह से। और यहाँ भरता है पानी वगैरह, देखो ये पानी भरता है इधर। तो अब इसलिए हम इधर बहुत कम आते हैं, क्योंकि डर लगता है सांप वाम वगैरह का, और हम इधर बहुत कम आते हैं। तो अब जब हम काफ़ी दिनों बाद आते हैं, तो देखो गाइस, एक दिन पहले भी मैंने आपको यहाँ की वीडियो बनाई थी। तो ये उस टाइम ये शीशम के जो पेड़ हैं, छोटे छोटे प्लांट्स थे, ये छोटे प्लांट्स अभी कितने बड़े बड़े हो चुके हैं। और यहाँ पे बहुत सारी जगह पे यही है, प्लांट्स है वगैरह, ये शीशम के प्लांट्स है। और देखो कितनी घास वगैरह हो चुकी है, बहुत ज़्यादा। अब इधर घूमना खतरनाक है। और वो बैठी है मेरी सहेली, और इधर घूमना बिल्कुल ही ख़तरनाक है, क्योंकि काफ़ी डर है, कीड़े मकोड़े वगैरह इन चीज़ों का डर रहता है। तो अब हम इधर लोग कम ही आते हैं घूमने के लिए। और ये देखो ये प्लांट्स भी बड़े बड़े हो चुके हैं, ये शीशम के। चारों तरफ से हरियाली हरियाली। और आज बन रखे हैं बादल, आज भी काफ़ी बड़े बादल बन रखे हैं, मतलब काले काले बादल बन रखे हैं। देखते हैं बारिश आती है नहीं आती है, क्योंकि काफ़ी दिनों से बारिश आई भी नहीं है। बारिश तो नहीं आई, लेकिन आई नहीं बारिश काफ़ी दिनों से। तो देखते हैं, आज बन रखे हैं बादल, ही भयंकर बादल बन रखे हैं आज। तो शायद देहरादून साइड हो रखी हो बारिश, तो ये भयंकर बादल बन रखे हैं। तो क्या पता आज बारिश आए, तो दिखाएंगे आपको। बारिश आएगी अगर, तो बारिश दिखाएंगे आपको। तो बताना आप कमेंट में कि आपके यहाँ क्या हो रहा है, बारिश हो रही है, बादल हो रखे हैं, कैसा कैसा चल रहा है, और आपका ये सावन का महीना कैसे चल रहा है। और कांवड़ यात्रा भी शुरू हो चुकी है, कांवड़ यात्रा भी चल रही होगी आपकी तरफ। तो बताना गाइस कैसे कैसे चल रहा है। तो बने रहना व्लॉग में। हर हर महादेव।